दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फरमान प्लम्बर सर्विस में। दोस्तों ये मैं वन पीस कमोड के लिए पाइप फिटिंग किया हूँ। दोस्तों ये वाला जो पॉइंट बना रहा हूँ ये सिस्टम का पॉइंट है, यानी कि हमारे फ्लैश टैंक का पॉइंट रहेगा ये वन पीस कमोड का। दोस्तों इसमें मैं रिड्यूसर टी लगा करके ब्रास एल्बो दिया हूँ। और दोस्तों इसमें ब्रास एल्बो लगाने के बाद ये लाइन आगे की साइड गई है हमारे बाथरूम में। दोस्तों ये हमारा पहला वाला सिस्टम का पॉइंट हो गया। और ये दूसरा हमारा जेट का पॉइंट हो गया। जेट को हम ऑपरेट करेंगे कंसील्ड से, और कंसील्ड के बाद दोस्तों ये हमारा हैंड शावर का पॉइंट हो गया। ये दोनों लाइन दोस्तों ऊपर टैंक टैंक के लिए गई है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।